हाय फ्रेंड्स, मैं आज अनबॉक्स करने जा रही हूँ सनसीज का सीसी क्रीम फाउंडेशन जो मैंने मंगवाया है। और ये बहुत ही सस्ते रेट में मुझे मिल गया है। ये मुझे मिला है मीशो से और इसकी कॉस्ट पड़ी है 227 यानी 227 रुपये। बहुत ही सुंदर पैकिंग में है, पूरा सील पैक है। ये एक हांगकांग की कंपनी है। ये उन्हीं की लैंग्वेज में पता नहीं क्या लिखा हुआ है, बहुत ही बट पैकिंग बहुत ही बढ़िया दी हुई है इसकी। जैसे कि बॉक्स में हम देख ही रहे हैं, ये हमारा सनसीज वाटर ब्यूटी एंड एयर पैड सीसी क्रीम है। ये इसमें हमें दो चीज़ें मिलती हैं, एक हमें क्रीम मिल रही है, सीसी क्रीम मिल रही है, दूसरा हमें मिल रहा है ब्यूटी ब्लेंडर। ये ब्यूटी ब्लेंडर आप देख रहे हैं, ये बहुत ही प्यारे से छोटे से टाइनी बॉक्स में मिलता है। ये भी यूज़ करके आराम से आप रख सकते हैं, कहीं पे भी कोई डस्ट नहीं, मतलब डायरेक्ट हमारे फेस पे ये लगेगा और अपने वापस पाउच में चला जाएगा। कोई मैसी होना या कोई गंदा होना, ये हमारे जो स्पॉन्ज है वो ख़राब नहीं होगा। इस क्रीम का टेक्सचर बहुत ही ज़्यादा क्रीमी है, बहुत ही स्मूथ है, जैसे मैंने आपको दिखाया ही है। आप इसे ओपन किस तरीके से करते हैं वो मैं दिखाती हूँ। ऊपर की तरफ से मैंने ओपन कर दिया था आपको दिखाने के लिए। इसे ऊपर से ऐसे टैप करना है। इसके ऊपर में एक छोटा सा कवर है वाइट, इसे आप टैप करेंगे तो ये साइड से ओपन हो जाएगा। इस लिड को थोड़ा सा उठाना है, निकाल देना है ये। दिखा रही हूँ कि कितना क्रीमी फॉर्म में है। ज़रा से ही टैप किया है, स्किन पे मैंने अप्लाई किया है। जैसे मैंने आपको पहले बताया मेरी ऑयली स्किन है।